दरवाजा बंद था। फिर भी अंदर से किसी ने धीरे से कहा, तुम देर से आए। मैंने मोबाइल की फ्लैशलाइट जलाई। कमरे में कोई नहीं था, लेकिन कुर्सी खुद हिल रही थी। मैं डरते हुए आगे बढ़ा। दीवार पर पुरानी फोटो लगी थी, उसमें मैं खड़ा था, लेकिन ये फोटो मैंने कभी खिंचवाई ही नहीं थी। अचानक पीछे से कदमों की आवाज आई। मैंने मुड़कर देखा, दरवाजा खुला था और बाहर पूरा अंधेरा। तभी मोबाइल पर मैसेज आया, कमरे से बाहर मत निकलना, वो अब तुम्हारे पीछे है। मैंने घबराकर शीशे में देखा, मेरे पीछे कोई खड़ा था और उसकी आंखें सीधे मुझे घूर रही थीं।